एक गांव में एक चालाक चूहा और एक आलसी बिल्ली रहती थी। चूहा रोज अन्न चुरा कर ले जाता और बिल्ली सोचती, कल पकड़ूंगी। एक दिन चूहे ने सोचा कि अब बिल्ली को सबक सिखाना चाहिए। उसने चतुराई से आटे की बोरी कुतर कर उसका रास्ता फिसलन भरा कर दिया। जब बिल्ली चूहे को पकड़ने दौड़ी तो फिसल कर गिर पड़ी। चूहा हंसते हुए बोला, मेहनत और समझदारी से बड़ा कोई हथियार नहीं। बिल्ली ने समझ लिया कि आलस करने से कुछ हासिल नहीं होता। दोनों ने दोस्ती कर ली और साथ में रहने लगे।